ओके, गुड मॉर्निंग चिल्ड्रंस, वेलकम बैक टू बचपन CSVR स्कूल। आपने ए साउंड के 3 डिजिट वाले वर्ड्स रीड किए, ई के भी रीड किए, आई के भी रीड किए। नाउ टुडे वी रीड साउंड ऑफ ओ। जैसे आपने उसमें वर्ड्स बनाए थे ना, ए के, ई के, आई के, अब हम बनाएंगे ओ साउंड से वर्ड्स बनाएंगे। ओके, गेट रेडी नाउ। फर्स्ट है हमारा ओडी। इसे क्या स्पीक करेंगे? ओडी, ओड, स्पीक ओड। ओके, तो अब हम इसमें लेटर ज्वाइन कर दे, जैसे ROD रॉड, POD पॉड। ओनली वन लेटर ज्वाइन किया तो क्या वर्ड्स बन गए ना हमारे। ओके, तो स्टार्ट करें। जैसे हमने इसमें लेटर ज्वाइन किया R। ओके, ROD रॉड, स्पीक रॉड। ओके, अब नेक्स्ट है C वर्ड लेटर ज्वाइन किया तो COD कॉर्ड, स्पीक ऑड। ओनली इसमें वन लेटर ज्वाइन करके हमारे वर्ड्स बन रहे हैं, COD कॉर्ड। ओके, नेक्स्ट है GOD गॉड, स्पीक ऑड। और इसमें साउंड कैसा आ रहा है? ऑड, ओ का साउंड आ रहा है ना, ऑड, पॉड, रॉड, गॉड। ओके, फोर्थ एग्जांपल है P ज्वाइन किया लेटर तो POD पॉड। क्या वर्ड बन गया हमारा? पॉड। स्पीक अगेन, ROD रॉड, COD कॉर्ड, GOD गॉड, POD पॉड। ये तो थे हमारे ओडी साउंड। नेक्स्ट है हमारा ओ साउंड में OG। इसे हम कहेंगे ऑग। क्या स्पीक करेंगे इस लेटर को? ऑग। फॉर एग्जाम्पल D, हमने ऑनली इसमें क्या लेटर ज्वाइन किया? D। तो क्या वर्ड्स बन गया हमारा? देखो, DOG डॉग। क्या वर्ड्स बन गया? DOG डॉग। नेक्स्ट है F ज्वाइन किया तो FOG फॉग, LOG लॉक। L ज्वाइन किया तो LOG लॉक। एंड फोर्थ एग्जाम्पल है FROG फ्रॉग। आपने देखा है ना फ्रॉग, तो ओनली इसमें हमने 2 लेटर ज्वाइन किए तो FROG फ्रॉग। क्या वर्ड्स बन गया हमारा? फ्रॉग। स्पीक अगेन, OG ऑग, DOG डॉग, FOG फॉग, LOG लॉक, FROG फ्रॉग। ओके, नेक्स्ट है अब हमारा थर्ड्स पे OT ऑट। इसे क्या स्पीक करेंगे? ऑट। ओके, अब इसमें भी हम ओनली लेटर्स ज्वाइन करेंगे और हमारे वर्ड्स बन जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल C ऐड किया तो COT कॉट, स्पीक। और साउंड कैसा आ रहा है? ओ का साउंड आ रहा है तो COT कॉट। N ऐड किया तो NOT नॉट। H ज्वाइन किया हमने लेटर तो HOT हॉट। एंड D लेटर ज्वाइन किया तो DOT डॉट। ओके, तो ये क्या वर्ड्स बन गए हमारे OT साउंड्स के? कॉट, नॉट, हॉट, डॉट। इसका साउंड कैसा आ रहा था? ऑट। तो COT कॉट, NOT नॉट, HOT हॉट, DOT डॉट। ओके, अब हमारा है फोर्थ पे 4 लेटर वाली। ये थे हमारे 3 लेटर्स वाले एंड दीज आर 4 लेटर्स वर्ड्स। ओके, इसे हम स्पीक करेंगे ONG ओंग। क्या स्पीक करेंगे? ओंग, ONG ओंग। तो अब देखो, यहाँ देखो, L ज्वाइन किया तो क्या वर्ड बन गया? L को लोंग, लॉन्ग, स्पीक LONG लॉन्ग। क्या वर्ड बन गया हमारा? लॉन्ग। S ऐड किया तो S लेटर ज्वाइन किया तो SONG सॉन्ग, WRONG रॉन्ग। इसमें देखो 2 लेटर ज्वाइन किए। ओके, तो क्या वर्ड्स बन गया? WRONG रॉन्ग। W एंड R का वो वर्ड्स बना रॉन्ग। क्या वर्ड बन गया हमारा? रॉन्ग। ओके, नेक्स्ट है फोर्थ पे STRONG। ये हमारा साउंड्स तो सेम का सेम रहेगा। ओके, ओनली इसमें हमने क्या ज्वाइन किए हैं? लेटर्स ज्वाइन किए, जिससे हमारे क्या बन गए? वर्ड्स बन गए। STRONG स्ट्रॉन्ग। क्या वर्ड बन गया हमारा? स्ट्रॉन्ग। स्पीक STRONG स्ट्रॉन्ग। ओके, बिकॉज इसमें 3 लेटर्स ज्वाइन हुए थे तो स्ट्रॉन्ग। इसे क्या कहेंगे? स्ट्रॉन्ग। ओके, तो ये थे हमारे ONG साउंड, ओंग, लॉन्ग,
सॉन्ग, रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग। ओके, साउंड कैसा आ रहा है? सेम साउंड आ रहा है, ओनली हमने इसमें लेटर्स ज्वाइन किए। लेटर्स ज्वाइन करने पे हमारे बहुत सारे वर्ड्स हो गए। ओके, हुए ना, आपने राइट किए बहुत सारे वर्ड्स, एग्जाम्पल हुए। सेम ऐसे ही इससे हमें बुक्स रीडिंग करने में बहुत ईजी होता है। नेक्स्ट है हमारा OIL, ऑयल। इसे क्या स्पीक करेंगे? ऑयल, स्पीक ऑयल। तो अब देखो, ऑयल में हम लेटर्स ज्वाइन करेंगे F, तो क्या वर्ड बन गया हमारा? FOIL, फॉइल। स्पीक FOIL, फॉइल। ओके, नेक्स्ट है बी लेटर ज्वाइन करेंगे तो BOIL, बॉयल। BOIL, बॉयल। ओके, थर्ड है COIL, कॉयल। क्या वर्ड बन गया? कॉयल, बॉयल, फॉइल। फोर्थ है हमारा SP, इसमें 2 लेटर्स ज्वाइन हुए। ओके, तो क्या वर्ड बन गया? SPOIL, स्पॉइल। इसे क्या स्पीक करेंगे? स्पॉइल। व्हाट स्पीक? स्पॉइल। स्पीक अगेन, FOIL, फॉइल। BOIL, बॉयल। COIL, कॉयल। SPOIL, स्पॉइल। एंड हमारा सिक्स साउंड है, ओ में OOL, ऊल। इसे क्या स्पीक करेंगे? ऊल। ओके, अब देखो इसमें भी लेटर्स ज्वाइन किया हमने F, तो क्या वर्ड बन गया? FOOL, फूल। क्या स्पीक करेंगे? ऊल, फूल। ओके, नेक्स्ट है W ऐड किया, WOOL, वूल। स्पीक WOOL, वूल। W लेटर ज्वाइन किया हमने, तो क्या वर्ड बन गया हमारा? वूल। थर्ड है C ऐड करेंगे, तो COOL, कूल। क्या स्पीक करेंगे? कूल। फोर्थ है T ज्वाइन किया तो TOOL, टूल। क्या वर्ड्स बन गया? टूल। ओके, नाउ स्पीक अगेन। OD साउंड में ROD, रॉड। COD, कॉड। GOD, गॉड। POD, पॉट। नेक्स्ट है OG, ऑग। DOG, डॉग। FOG, फॉग। LOG, लॉग। FROG, फ्रॉग। नेक्स्ट है OT, COT, कॉट। NOT, नॉट। HOT, हॉट। DOT, डॉट। फोर्थ है ONG, ओंग। LONG, लॉन्ग। SONG, सॉन्ग। WRONG, रॉन्ग। STRONG, स्ट्रॉन्ग। फिफ्थ पे है हमारा OIL, ऑयल। FOIL, फॉइल। BOIL, बॉयल। COIL, कॉयल। SPOIL, स्पॉइल। सिक्स पे है OWL, ऊल। FOOL, फूल। WOOL, वूल। COOL, कूल। TOOL, टूल। ये थे हमारे साउंड ऑफ O। ओके, थैंक यू।